हाँ जी सर, गुड इवनिंग जी। गुड इवनिंग। हाँ जी, पहले सर आप अपना नाम बताइए राकेश गोयल। और आपके फैमिली मेंबर का नाम। शी इज़ बेला, बेला, 2 months old। ठीक है जी। सिमरनजीत सिंह। और फैमिली मेंबर का नाम गब्बर। गब्बर, ठीक है जी। तो पहले सर मैं आपसे स्टार्ट करता हूँ। आपने ये अपना फैमिली मेंबर कह लो, पेट कह लो, क्यों लेने का प्लान बना, यही ब्रीड लेने का क्यों प्लान बना? I was very fascinated with the Siberian Husky, and secondly, I read about it that it'll grow at least like a medium or a large dog. And then I always wanted to accompany my second pet, which is an Indian dog, to grow older together. So yeah. तो फ्रेंड इनके पास एक ऑलरेडी, आप इसको कम्युनिटी डॉग कह लो, स्ट्रीट डॉग कह लो, इंडियन ब्रीड कह लो, ऑलरेडी इनके पास है, वो 8 इयर्स का है, राइट है ना? और उसकी कंपनी के लिए आपने ये एक हस्की, साइबेरियन हस्की चूज किया है। और आंखों का कलर बेला, ये देखिए। और अभी आप मेरे साथ कुछ बात कर रहे थे कुछ सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मेरा थोड़ा बताओगे आप? Essentially, we thought we will train this dog in a way that people would have a fear going forward, like even if it does not happen to bite them, but at least still kind of create a cause of having to have a fearful environment of not getting into a situation like robbery and all that, because we had experienced it before. So 3 years back we have had a very bad experience. Our Indian dog is very social, so people can just pet her and then can probably feed her. It'll go to them, and we lost almost a huge amount of assets there. So yeah, I mean, I know this is not gonna be a hound dog. This is a working dog essentially. But I think I also read somewhere that it all depends upon how you grow a pet. So in case I grow it in a way that I train her in a disciplined way, it probably can solve the purpose to an extent. If not like Rottweilers or maybe those American bullies perhaps. तो ओके फ्रेंड, अभी इनका तो पॉइंटर सुन लिया है, आपका सर बताइए गब्बर का लेने का प्लान कैसे बना? कि ये बहुत सारे लोग जानते हैं। पहले तो मैं बता दूं फ्रेंड, ये पिटबुल नहीं है, ये है अमेरिकन बुली, ठीक है जी। दूसरी बात, ये एक बहुत अच्छे वॉच डॉग और बहुत अच्छे गार्ड डॉग होते हैं। तो आपका प्लान भी यही कुछ था कि फ्यूचर में जिस तरह थोड़ी सी अनसिक्योरिटी टाइप चीज़ें हो रही हैं, और आपका भी यही प्लान था कि इसको कुछ घर में सिक्योरिटी के लिए भी काम आ जाए और अच्छा पेट भी अपना काम भी करे। इज दैट ओके? घर में एक बार रखवाली एक टाइप कर देते हैं, गार्ड डॉग कहते हैं इनको। ये वैसे भी फैमिली मेंबर है, इन्होंने प्यार से रहना है, किसी को कुछ नहीं कहता ये। क्योंकि ये अमेरिकन बुली है, पिटबुल नहीं है ना। ये सर मेरे पास आए थे, इनका ये पेट बेला, और इन्होंने जो अभी आपके साथ शेयर किया कि हाँ कुछ सिक्योरिटी का भी ये काम कर सकते हैं। आप जानते हो माय फ्रेंड, मेरे पास 2 हस्कीज हैं, बेला एंड एली, और मैं उनसे एक नए पैसे की भी सिक्योरिटी की एक्सपेक्टेशन नहीं करता, क्योंकि मैं 3 साल से थक चुका हूँ ट्राई कर। वही मैं इनके साथ शेयर कर रहा था कि भाई ये सुधरने वाले नहीं है, ये प्यार बहुत करते हैं, ऑलवेज एक्टिव रहते हैं। आप अगर इंडोर रखना चाहो, आउटडोर रखना चाहो, रहते हैं। हाँ, इनको अकेला नहीं छोड़ सकते, क्योंकि नहीं तो ये आपके घर का वो चीजें वेस्ट कर देंगे और बट हाँ, डोर टू डोर आपके पीछे जाएंगे। हाँ, जो पर्सन अपना वेट कम करना चाहते हैं तो ये सुबह शाम अच्छी लंबी वॉक दे जा सकती है इसको। और उसके अलावा ये अमेरिकन बुली, पिटबुल नहीं है। अमेरिकन बुली एक ऐसी ब्रीड है माय फ्रेंड, इसको आप जरूर फ्रेंडली भी बना सकते हैं। जैसे अभी सर ने कहा कि इनके पास एक इंडियन ब्रीड डॉग है और वो बहुत ही ज़्यादा सोशलाइज है, ये ब्रीड हो सकती है इनका। अगर आप हर एक फ्रेंड, हर एक नेबर के साथ, हर एक के साथ मिलवा दोगे तो ये फिर भौंकना बंद कर देंगे, फिर हर के साथ मिलेंगे। बट अगर आप इसको डिसिप्लिन लाइफ दोगे तो हाँ, ये अच्छे वॉच डॉग, अच्छे गार्ड डॉग हैं। इस पर ये नहीं कहता कि ये भौंकते नहीं है, भौंकते हैं, बट अगर उस पर 10% मेहनत करनी पड़ती है तो इस ब्रीड के ऊपर मेरे हिसाब से 100 से भी क्या 200% मेहनत करनी पड़ेगी, अगर फिर भी ये मान गए। बट हाँ, हमेशा क्या होता है कि जो सबसे खतरनाक ब्रीड है, वैसे बहुत सारे मेरे फ्रेंड ये मानते हैं कि पिटबुल सबसे खतरनाक है, ऐसा सच नहीं है। एक ब्रीड है चाउ चाउ, आप जानते हैं ना फ्रेंड, चाइनीज भी आता है, रशियन भी आते हैं। चाउ के एक्चुअली सबसे ज़्यादा बाइटिंग कह लो कि एक्सीडेंट हुए हैं या रजिस्टर्ड हुए हैं, वो सबसे ज़्यादा खतरनाक डॉग है। ऑनर को, बच्चों को उनका
उनका पेशेंट लेवल कह लो बहुत ज़्यादा छोटा होता है और बहुत जल्दी वो अग्रेसिव हो जाते हैं या कह लो कि पैनिक हो जाते हैं। प्रॉब्लम इज दिस कि हमारे मन में माइंड में एक चीज़ बैठ गई है कि पिटबुल इज खतरनाक, ऐसा नहीं है। बट प्रॉब्लम सेम होती है कि एंड ऑफ द डे आप कैसी उसको लाइफ देते हो, कैसी डिसिप्लिन लाइफ देते हो और कैसा टाइम टू टाइम उनका कह लो कि अगर आपको लगे कि आपके पास समय कम है, यू शुड हायर ट्रेनर, प्रोफेशनल ट्रेनर, डॉग हैंडलर आप हायर कर सकते हो। तो एक्चुअली में जो उसका गाइडलाइन है और एक्चुअली में जो इसकी गाइडलाइन है उससे थोड़ा फिर आप अपने हिसाब से डॉग का बिहेवियर चेंज कर सकते हो। थैंक यू। ਇਹ ਉਹੀ ਨੇ ਭੋਲਾ ਸ਼ੋਲਾ ਵਾਲੇ। ਭੋਲਾ ਸ਼ੋਲਾ ਜਿਹੜਾ YouTube ਚੈਨਲ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਡੌਗਸ ਦੇਖਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਪਿਆਰੇ ਪਿਆਰੇ ਦਰਵੇਸ਼ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੇਰੇ ਦਰਵੇਸ਼ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮੈਕ ਐਂਡ ਮੈਗੀ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਲਏ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਉਹ ਜਵਾਨ ਹੋਏ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਰੱਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇਵੇ। Our company name is Bhola Shola Pet Services and Farm Private Limited, and we have services all over India, and we have our own website, Android app, iPhone app, and we are delivering services to your home destination. हाय फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों हमारे फ्रेंड्स को ये मालूम ही नहीं है कि हम ऑल ओवर इंडिया फ्रेंचाइज अपनी दे रहे हैं। आप हमारे साथ जुड़कर एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हो। हमारे ओन ब्रांडेड प्रोडक्ट्स, एक्सेसरी, सप्लीमेंट सब कुछ आप घर बैठे सेल कर सकते हो। बस आपको करना क्या है, नीचे दिए हुए नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए माय फ्रेंड। आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए अबाउट फ्रेंचाइज के रिगार्डिंग सारी इंफॉर्मेशन आपको इस नंबर पर मिल जाएगी माय फ्रेंड। और फॉर अनदर आप जानते हो हमारा वीडियो डॉग के हर एक टॉपिक के ऊपर, भगवान ना करे अगर आपके डॉग को कोई भी प्रॉब्लम है तो हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए, वहां पर FAQ सेक्शन भी है माय फ्रेंड। तो प्लीज हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए और हमारा वीडियोस ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए माय फ्रेंड।